हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू न्यू वीडियो। इस वीडियो में हम बात करेंगे रियलमी का। यदि आपके पास कोई भी डिवाइस है तो उसमें एक ज़बरदस्त सेटिंग देखने को मिलती है, मोनो ऑडियो सेटिंग, जिससे आपके डिवाइस में जो साउंड प्रॉब्लम आता है 100% आपको सॉल्व देखने को मिल जाएगा। तो इस वीडियो में आपको एक ज़बरदस्त ट्रिक बताने वाला हूँ जिससे आप अपने डिवाइस में मोनो ऑडियो सेटिंग आसानी से कर सकते हैं। और मोनो ऑडियो सेटिंग को आप कैसे यूज करें और इस सेटिंग को ऑन करने के बाद आपके डिवाइस में इसका यूज क्या है और कैसे आप यूज कर सकते हैं, मैं इस वीडियो में आपको फुल लाइव प्रूफ के साथ बताने वाला हूँ। ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रिक होने वाला है यदि आपके पास रियलमी का कोई भी डिवाइस है। बहुत सारे लोग इस सेटिंग के बारे में नहीं जानते हैं, जिसके कारण उनके डिवाइस में साउंड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा देखने को मिलती है। तो चलती है, सबसे पहले मोनो ऑडियो सेटिंग करने के लिए अपने डिवाइस के मेन सेटिंग को ओपन कीजिएगा यदि आपके पास रियलमी का कोई भी डिवाइस है। तो इसके बाद सेटिंग में जाएंगे तो आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा सिस्टम सेटिंग का। सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा रियलमी का। यदि आपके पास कोई भी डिवाइस है तो उसके नीचे आपको यहाँ पे स्टेबिलिटी सेटिंग देखने को मिल जाएगा, या अपने फ़ोन में डायरेक्ट सर्च कर सकते हैं स्टेबिलिटी सेटिंग। इसके बाद यहाँ पे देख रहे होंगे स्टेबिलिटी सेटिंग पर आप जैसे क्लिक करेंगे हियरिंग का ऑप्शन देखने को मिलेगा। हियरिंग का ऑप्शन पे आप क्लिक कीजिएगा मोनो ऑडियो सेटिंग करने के लिए। इसके बाद यहाँ पे देख रहे होंगे मोनो ऑडियो मोड देखने को आपको मिल जाएगा। मोनो ऑडियो वाला सेक्शन पे जाइएगा और यहाँ पे मोनो ऑडियो का जो ऑप्शन है इसको सिंपली आप अपने डिवाइस में यदि आप है तो इसको ऑन कर दीजिएगा। ऑन करने के बाद अब बात करते हैं कि इसे आप कैसे यूज कर सकते हैं। और एक प्रॉब्लम और देखने को मिलेगा, कई लोगों के डिवाइस में सिस्टम सेटिंग न देखने को मिले तो आप डायरेक्ट सेटिंग के सर्च बार में जाइएगा और मोनो ऑडियो सर्च कर लीजिएगा। मोनो ऑडियो सर्च करके भी मोनो ऑडियो का ऑप्शन को आप इनेबल कर सकते हैं अपने डिवाइस में। यदि आपके डिवाइस में अलग यूआई है या एंड्रॉयड वर्जन अलग देखने को मिल रहा है तो आपको ऑप्शन ना देखने को मिले तब। इसके बाद बात की जाएगी इसका यूज क्या है और इसे आप कैसे यूज कर सकते हैं। तो यूज इसका यही है कि यदि आप अपने डिवाइस में आप देखते होंगे कभी हेडफोन या ब्लूटूथ में जब भी कनेक्ट करते हैं अपने डिवाइस को और जब भी कोई म्यूजिक या साउंड सुनते हैं या कोई सॉन्ग सुनते हैं तो आपके डिवाइस में जो लेफ्ट और राइट वाला ईयरफोन का आपका जो स्पीकर होता है दोनों में आपका आवाज़ सेम नहीं सुनाई देती है। आवाज़ या म्यूजिक आगे पीछे देखने को मिलता है। तो दोनों को कंबाइन करने के लिए अपने डिवाइस में जब भी आप हेडफोन का यूज करें या ब्लूटूथ का, तो आप यदि चाहते हैं कि अच्छा साउंड आपको देखने को मिले और दोनों आपका जो लेफ्ट राइट का ईयर होता है, कान होता है, कानों में ध्वनि सुनाई एक बराबर दे, तो इस ऑप्शन को यदि आप ऑन कर लेते हैं तो आपके डिवाइस में जब भी कोई मूवी देखेंगे या साउंड को अपने ब्लूटूथ या हेडफोन में सुनेंगे तो आपको साउंड की जो वॉल्यूम है क्लियर सुनाई देगी और म्यूजिक और जो अप डाउन की आवाज़ जाती है वो बिल्कुल ही सेम हो जाएगी। किसी भी ईयरफोन में लेफ्ट और राइट में दोनों में सेम आवाज़ सुनाई देगी और सेम वॉल्यूम पे सुनाई देगी, या म्यूजिक आगे नहीं चलेगा या साउंड आगे नहीं चलेगा। तो इस प्रॉब्लम को आज के बाद सॉल्व कर सकते हैं अपने डिवाइस में इस सेटिंग को ओपन करके यदि आपके पास रियलमी का कोई भी डिवाइस है। तो थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियो। बस आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं एक न्यू वीडियो के साथ।